का जितना भी पतला खाओगे ना, जितना पतला पतला है प्याला सभी होगे, इतना ही मुझे खाने में आराम है। पतला पतला बनाएंगे इसको, सभी सीखना लगेगा। ये काली मिर्च, इसमें काली मिर्च है, बादाम है, काजू हैं, ये 2-3 चीज़ मैंने मिक्स कर ली, इसमें ही डाल दूँगी। काली मिर्च तो मछली को मारती है। ये हमारी जड़ी बूटियाँ होंगी। ये हमारा नजले का सामान है, जैसे जुकाम हो गई, खांसी होगी, जुकाम जा नहीं रहा, बहुत दिन हो गए, नाक बाहर ही है, पानी आ रहा नाक में, तो इसको हम 2-3 दिन ले लें और बिल्कुल ठीक, एकदम ठीक हो जाए। जोड़ों के दर्द में खा सकते हैं मम्मी से? जोड़ों के दर्द में खा सकते हैं, पर जोड़ों के दर्द में बेटे मेथी के लड्डू खाने पड़ते हैं। मेथी के लड्डू कब बनाओगी आप? उसमें मेथी के लड्डू इसमें यही बनता है, ये नजला था, जैसे मैंने पुराना नजला हो गया, जुकाम जा नहीं रहा, जुकाम नाक बह रही है, जुकाम हो रहा है, मतलब रुक नहीं रहा, तो ये उसका है इलाज। हमने इसमें दे दूँगी जरूरी है। इसे बड़े को, छोटे को, बुढ़ों को, जवानों को, सबको दे दो, बच्चे को भी खवा दो, बच्चे का भी ठीक हो जाएगा। पुराना से पुराना जुकाम हो, इसको तुम 3-4 दिन निभा कर खा लो और तो बहुत बढ़िया बिल्कुल ठीक होता है। दवाई लेने की जरूरत नहीं है। आपने कहाँ से सीखा मम्मी? मेरी मम्मी बना रही थी, इसे सब्जी बना रही थी, मेरी मम्मी बना रही थी। मेरे पापा को जुकाम हो जाता था ना, दवाई नहीं खाता था, दवाई कोई नहीं खावा था भैया, पहले कौन दवाई खाओ था, बस जैसे जुकाम हो गया गरम गरम ये दे दिया, पतला पतला सा बना के ये खा लिया, ऐसे ठीक हो गए। कढ़ी में भी हो जाता है, कढ़ी पतली पतली खाओ बेसन की बना के, और जुकाम मतलब काम करती है गरम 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 पी लो 2 कटोरी और बस बढ़िया काम है। और फिर मैं इसका रिसर्च हो गया था, दूसरा जुकाम ये ठीक नहीं थे, तो ये सब इसका इसमें ठीक है।